आज हम बात करने वाले हैं राइस मिल के बारे में। आप लोग देख सकते हैं ये राइस मिल है, सबसे पुराना राइस मिल अभी का चल रहा है, बहुत यूज़ हो रहा है और आधा लाभ होता है इसमें। ये पंखा लगा हुआ है, चावल फ्रेश करने के लिए पंखा लगाया हमने। ये इसका स्विच है मिक्सी करने के लिए, और आपको दिखा रहा हमने। पंखा बंद कर। ये रहा इंजन है, 10 का इंजन है। ये है पानी का ड्राम। इंजन स्टार्ट करने से पहले आपको 50 लीटर पानी भरना पड़ेगा। ये आपका मोटरसाइकिल का फोनेक्टर पूरा लगा दिया सामने में, खोल के सामने तक आता है। चलना भी रखना पड़ता है, इस तरह 3 है 3 को। और दिखाता आप लोग को इसमें धान रखा है सामने में, सारा धान को निकालना पड़ेगा। धान से राइस बनाऊंगा फटाफट। मेरा इसका हाउलर पूरा काट का बना हुआ है। बोलो सबको यूज़ करता है, टीना वाला तो मेन हो जाता है। पूरा लाठी का रखते हैं बनाया हुआ काट का। देख सकते हैं पंखा वाला धान कुटा मशीन है। कपड़ा उठा कर देखिए तकलीफ दरवाजा लगा है, लौट के निकल गई। साफ कीजिएगा, समय कर रहा हूँ सर। इसी का दाम है 37 रुपया। सेठ जी मनोज ब्रांड 20 रुपया, कुचीपुर माँ गंगा 25 रुपया। 3 क्वालिटी का पानी देखते हैं। हाँ, जिसका जो मर्जी लो और खाओ। हाँ, ये सबसे फेमस में आया मार्केट के अंदर। इसमें डबल फिल्टर होगा, मशीन में डबल बने दे रहा है तो फिर फिल्टर भी है। और वो मशीन है 8,80,000 का, और इसका है ये मात्र 1,80,000 का। सबसे ठीक 2 लाख भी नहीं पड़ा। ये घर उद्योग है। ये जो चल रहा है ना 20 रुपए वाला 10 रुपए वाला, ये नाम हुआ घर उद्योग। इसमें लिखा हुआ है घर उद्योग। उन्होंने घर के लिए सप्लाई है, उन्हें गोतिया लैया और बिजनेस कर रहा। बेसी हो रहा, बड़ा हो रहा। जाले में कब फटेगा। धान रहेगा, आटा का दरकार देगा कपड़ा भर के आटा दे देंगे तो पड़ा रहेगा। तला बकरी से खा गया। जुम्मा का दिन नहीं बुझो, जाकिर बाबू मर गया मुसन टोली में ना। हाय रे भीड़, बाहर का आदमी, बस्ती का आदमी, मत बोलो बाहर एकदम पेशाब करेगा।